साहिब मजार की बारगाह में आज हाजरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजरी देने को है बच्चे हम तैयार। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیارے بچوں اور کڈز بندی چینل کے ناظرین ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرما دیتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیارے بچوں اور کڈز بندی چینل کے ناظرین आज से हम शुरू कर रहे हैं अपना एक नया प्रोग्राम जिसका नाम है साहिब मजार। प्यारे बच्चों मुल्क पाकिस्तान में अल्लाह पाक के बहुत से वलियों के मजारात हैं और स्पेशली कराची में भी बहुत से अल्लाह पाक के नेक बंदे अपने मजारात में आराम फरमा रहे हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन हम इस प्रोग्राम के जरिए आपको घर बैठे कराएंगे वलीअल्लाह के मजार की जियारत और बताएंगे इसके बारे में खास खास बातें और साथ ही सुनेंगे साहिब मजार के हालात और हासिल करेंगे इनकी जिंदगी के बारे में कुछ मालूमात। बहुत से बच्चे मजार शरीफ पर हाजिरी देने तो जाते होंगे लेकिन हो सकता है ना मजार शरीफ पर हाजिरी देने के आदाब ना मालूम हो, तो अब आप हो जाइए बेफिक्र क्योंकि अब हम करेंगे आपकी फिक्र और बताएंगे मजार शरीफ पर हाजिरी देने के आदाब। मजार शरीफ के करीब मौजूद लोगों से साहिब मजार और दीन इस्लाम के बारे में कुछ आसान आसान सवालात करेंगे और ये भी होगा मुख्तलिफ सेगमेंट्स के जरिए, तो कहीं जाइएगा मत और रहिएगा हमारे साथ इस प्रोग्राम के आखिर तक। तो प्यारे बच्चों और किड्स मंदी चैनल के नाजरीन अब हम बढ़ते हैं हमारे दोस्तों की तरफ जिनके साथ मिलकर होगी प्लानिंग कि आज हम किस मजार शरीफ पर जाएंगे। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں آپ دونوں؟ اللہ پاک کا کرم ہے، آپ بتائیں آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے، میں بھی آپ دونوں کی طرح بالکل ٹھیک ہوں۔ اچھا یہ بتائیے آج کس مزار شریف پر جانا ہے؟ عبد الواسع بھائی میرے دماغ میں ایک بہت ہی مشہور بزرگ کا مزار شریف آ رہا ہے۔ جی بتائیے، حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ سبحان اللہ، واقعی یہ تو بہت ہی مشہور بزرگ ہیں۔ بھائی راستہ معلوم ہے آپ کو؟ جی راستہ تو نہیں معلوم، میں ہماری چینل کی جو مجلس ہے ان سے گزارش کر دیتا ہوں کہ وہ ہمیں ایک ڈرائیور اور ایک گاڑی دے دیں۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج हाजरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजरी देने को है बच्चे हम तैयार। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی آپ کا نام کیا ہے، ہماری ناظرین کو بتاتے چلیں۔ میرا نام محمد وقار ہے۔ جی وقار بھائی، آپ سے ہم اس مزار کے بارے میں کچھ سوالات کریں گے، آپ کی اجازت ہے؟ بالکل حاضر۔ اچھا ہمارا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ یہ مزار ہمیشہ سے ایسی ہے یا پھر اس کی رینوویشن ہوئی ہے کچھ عرصے پہلے؟ اس سے پہلے تو مزار شریف پہلے بھی بہت خوبصورت حالت میں تھا اور بہت اچھا تھا، پھر اس کے بعد مینوفیکچرنگ وغیرہ کر کے جو یہ ٹائلس وغیرہ اور پورا دوبارہ سے پوری بلڈنگس تیار کی، لیکن مخصوص حصہ جو ہے مزار شریف کے جو اندر کا حصہ ہے جہاں حضرت صاحب کا مزار شریف ہے اس جگہ کو رینوویٹ نہیں کیا گیا۔ ہمارا دوسرا سوال یہ ہے کہ حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی کرامت بتائیں آپ۔ حضرت سیدنا عبداللہ شاہ غازی کے مزار شریف کے تو اسے کافی واقعات ہیں جو یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں ان کے مریدین آتے ہیں، ان کے چاہنے والے آتے ہیں اور وہ یہاں پر حاضری دیتے ہیں اور سلام عرض کرتے ہیں ان کی بارگاہ میں، اور یہاں پر جو بیمار ہوتے ہیں وہ یہاں پر فیضیاب بھی ہو کے جاتے ہیں الحمدللہ۔
इसके अलावा ये कि इनका एक मशहूर वाक्य है, जब इनको शहीद कर दिया गया था सैयदना अब्दुल्ला शगाजी को, तो इनको एक पहाड़ की चोटी पर दफन कर दिया गया था। इनके जो मुरीदीन थे वो इनसे बहुत मोहब्बत करते थे और वो यहीं पर ही उन्होंने अपना बसेरा कर लिया। जब वो यहाँ पर रहना शुरू हो गए तो यहाँ पर आप देखेंगे कि समंदर का इलाका, समंदर बहुत करीब है और यहाँ पर हर तरफ समंदर ही समंदर था, और मतलब समंदर का पानी आप अंदाज़ा तो होगा कि कितना खारा है। और इसी तरीके से फिर हज़रत अब्दुल्ला शगाजी के जो यहाँ पर मुरीदीन थे, जो चाहने वाले थे, जिन्होंने यहाँ पर अपना बसेरा कर लिया था, उन्होंने बारगाह इलाही में दुआ की कि मीठे पानी की फरियाद की, तो एक बुज़ुर्ग के ख्वाब में सैयदना अब्दुल्ला शगाजी आते हैं और उनसे इस मामले और उनकी उनको खुशखबरी देते हैं कि भाई तुम्हारे लिए पानी का इंतज़ाम हो गया है। जब वो बुज़ुर्ग आते हैं सुबह, देखते हैं जिस जगह जो निशानी दी जाती है उस जगह की, तो वहाँ पर पानी निकलता है। आज तक भी लोग उससे फैज़याब होते हैं, ख़ास तौर पर बीमार जो आते हैं उस वो पानी ज़रूर पीते हैं और उससे शिफायाब भी होते हैं। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, हमारे वक्कार भाई ने हमें इस सेगमेंट के ज़रिए जिसका नाम है इस जगह की ख़ास बातें, इसमें काफ़ी कुछ बताया, काफ़ी कुछ सीखने को मिला, हमारी नॉलेज में इजाफा हुआ, और उम्मीद है जो हमारी ऑडियंस है उनकी नॉलेज में भी बहुत कुछ इजाफा हुआ होगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा हमारे अब्दुल्ला शगाजी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के बारे में। इसी के साथ हमारा ये सेगमेंट ख़त्म हुआ, अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है लोगों से बातें। साहिबे मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वा अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद उस्मान कादरी है। मेरा नाम सैयद मोहम्मद उज़ैर हुसैन अंसारी है। मैं मदनी चैनल से आया हूँ, आपसे सवाल करना चाहता हूँ, आपकी इजाज़त है? जी इजाज़त है। आप ये बताइए कि आप हज़रत अब्दुल्ला शगाज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मज़ार पर हाज़िरी देने के लिए कितने सालों से आ रहे हैं? 20 से 22 साल से आ रहे हैं। माशाल्लाह। अच्छा, आप ये बताएं हज़रत अब्दुल्ला शगाज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के आप मज़ार पर क्या उम्मीदें लेकर आ रहे हैं? हम लोग हज़रत अब्दुल्ला शगाज़ी मज़ार पर एक तो इनसे हम अकीदत रखते हैं, दूसरा ये आले रसूल हैं और अल्लाह के वली हैं। हमें कोई परेशानी होती है, कोई बीमारी होती है तो हम यहाँ पर आते हैं, तो अल्लाह ताला हमारी दुआएं इनके वसीला से कबूल फरमाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप ये बताएं, अब मेरा तीसरा सवाल ये कि हज़रत अब्दुल्ला शगाज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्स मुबारक किस इस्लामी महीने में आता है? ज़िलहज की 20, 21, 22 तारीख को इनका उर्स मुबारक मनाया जाता है। आप ऐसे बुजुर्ग का नाम बताइए जिनका मज़ार शरीफ कराची के साले समंदर पर हो। हज़रत यूसुफ शाह गाज़ी रहमतुल्लाह अलैह। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, इन्होंने ये भी जवाब दुरुस्त दे दिया, सुभान अल्लाह। अच्छा, मेरा आपसे पांचवा सवाल ये है कि दादा साहब का मजार कहाँ है? हजरत दादा गंजबख्श हजवेरी का मजार लाहौर में है। लाहौर में, आपका जवाब ये भी दुरुस्त है। मेरा छठा सवाल ये है कि नमाज के कितने फराइज हैं? नमाज के 7 फराइज हैं। माशाल्लाह। और वुजू के कितने फराइज हैं? वुजू के 4 फराइज हैं। माशाल्लाह, जवाब दुरुस्त दे दिया आपने। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बताइए। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाल्लाह, आपने ये भी जवाब दुरुस्त दे दिया है। काबे शरीफ के तवाफ के कितने चक्कर लगाए जाते हैं? 7। 7 चक्कर लगाए जाते हैं, आपका जवाब ये भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। दावत इस्लामी के बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप? दावत इस्लामी हमारे मुआशरे में अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा एहसान है। दावत इस्लामी जो कि पूरी दुनिया में दीन इस्लाम का काम कर रही है, जैसे कि मदरसा बालिगान जामियात और मसाजिद की तामीर, और हज़रत अलामा मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी दामत बरकातुल आलिया हमारे जमात अहले सुन्नत के रहनुमा हैं। अल्लाह ताला दावत इस्लामी को दिन दुगनी रात दुगनी तरक्की अता फरमाए। मदनी चैनल किस इस्लामी महीने में शुरू हुआ था, रमज़ान में या शव्वाल में? रमज़ान शरीफ में। माशाल्लाह, आपका जवाब ये भी दुरुस्त है। अल्लाह पाक आपको मीठा मीठा मक्का मदीना दिखाए, आमीन। जी किस मदनी चैनल के नाज़रीन, अब बढ़ते हैं हम आगे। साहिबे मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने के आदाब क्या है, चलें मैं आपको बताता हूँ। प्यारे बच्चों और किड्स मनी चैनल के नाजरीन, जब भी मज़ार शरीफ में हाजिर हों तो साहिबे मज़ार के कदमों की तरफ से हाजिर हों और अपना चेहरा साहिबे मज़ार के चेहरे की तरफ कर लें। और हाँ बच्चों, कब्र मुबारक से 4 हाथ यानी 2 गज के फासले पर खड़े हो जाएं और फिर नॉर्मल आवाज में इस तरह सलाम पेश करें, अस्सलामु अलैका या सैयदी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फिर बच्चों, आप सब ने दुरूद पाक पढ़ना है और सूरतुल फातिहा, सूरतुल इखलास और आयत
कुर्सी पढ़नी है, फिर दोबारा दुरूद पाक पढ़ना है, फिर अल्लाह पाक से इस तरह दुआ करनी है, ए अल्लाह पाक, जो मैंने कुरान पाक की तिलावत की उसका सवाब मेरी तरफ से साहिब मदार तक पहुँचा दे। फिर बच्चों, आपके दिल में जो अच्छी अच्छी दुआएं हों, वो दुआएं आप अल्लाह पाक से मांगेंगे। किताबों में लिखा है कि वली के मजार पर दुआएं कबूल होती हैं। फिर जब मजार से वापस आने हो तो इस तरह वापस आए के साहिब मजार को पीट ना हो, और इसी तरह सलाम पेश करके वापस आ जाएं, जिस तरह आते वक्त सलाम पेश किया था। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। ये देखें उजैर भाई, कितने प्यारे प्यारे झूमर लटके हैं यहाँ पे। जी मुझे तो लगता है ये सिक्कियों में बने हैं। माशाल्लाह, ये कितने प्यारे प्यारे हैं। चले अब हम चलते हैं यहाँ पे। ओहो सुभान अल्लाह, यहाँ पे कितने प्यारे प्यारे फूल पत्तियां हैं जो हम मजार शरीफ पर डाल सकते हैं। जी माशाल्लाह, कितनी प्यारी इसकी खुशबू है। यहाँ पे इतने सारे तबर्रुकात भी हैं। जी बिल्कुल जी। अब ये देखें यहाँ पे इतने सारे फूल पत्तियां हैं, यहाँ पे अलग से थैलियां बनी हुई हैं। यहाँ पर भी ये देखें, फिर से तबर्रुकात आ गए। जी सुभान अल्लाह, यहाँ कितना प्यारा एनवायरनमेंट रखा है। और ये देखें यहाँ पे लंगर का भी एहतमाम हुआ हुआ है। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। तो प्यारे बच्चों और किड्स मंदिर चैनल के नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारा ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा होगा। प्रोग्राम को थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम चलते हैं अब्दुल सत्तार भाई की तरफ, जो कि हमें सुनाएंगे मजार की शान, क्योंकि हमारे सेगमेंट का नाम है साहिब मजार की शान। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। प्यारे बच्चों और किस मदनी चैनल के नाज़रीन, कराची के शहंशाह, कराची के बादशाह, जिन्हें हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाही अलैह के नाम से जाना जाता है, आप रहमतुल्लाही अलैह कराची की जान हैं। और बच्चों, आप रहमतुल्लाही अलैह के शान के भी क्या कहने हैं। आप रहमतुल्लाही अलैह ऐसे बुजुर्ग हैं जिन्होंने प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम की ज़ियारत की है, इसलिए आपको ताबाई बुजुर्ग भी कहा जाता है। आप रहमतुल्लाही अलैह ऐसे बुजुर्ग हैं जो सिर्फ 52 ईयर्स यानी 52 साल इस दुनिया में रहे, मगर कुर्बान जाएं, आपने इन 52 सालों में दीन की ऐसी खिदमत की के आज तकरीबन 1290 से ज़्यादा साल गुजरने के बाद भी आपके चाहने वाले मौजूद हैं। प्यारे बच्चों, आप रहमतुल्लाही अलैह का फैमिली ट्री हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन से मिलता है। आप रहमतुल्लाही ताला अपनी वालदा की तरफ से हुसैनी सैयद हैं और अपने वालिद की तरफ से हसनी सैयद हैं। और बच्चों, सिंध वालों पर हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाही अलैह का एक खास करम ये भी है कि आप सैयद घराने की पहली शख्सियत हैं जिन्होंने सिंध को अपने मुबारक कदमों की बरकतों से नवाजा। हजरत अब्दुल्ला शाह गादी सिंध में तशरीफ लाने वाले पहले सैयदजादे हैं। और बच्चों, हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाही अलैह कहाँ पैदा हुए और आप रहमतुल्लाही अलैह का कराची शहर की तरफ कैसे आना हुआ, इसके लिए मैं आपको हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाही अलैह का तारुफ बताता हूँ, जिसमें आपको हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाही अलैह के बारे में बहुत सारी बातें मालूम हो जाएंगी इंशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मोदी चैनल के नाज़रीन, हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाही अलैह का नाम अब्दुल्ला है, आपके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद है। आप रहमतुल्लाही अलैह की विलादत 98 सिन हिजरी में मदीने शरीफ में हुई। आप रहमतुल्लाही अलैह को दीन इस्लाम की खिदमत करना बहुत पसंद था और दीन इस्लाम की दावत के लिए आप रहमतुल्लाही अलैह सिन की तरफ तशरीफ लाए। यहाँ के लोगों ने आप रहमतुल्लाह अलैह का बहुत ज़बरदस्त अंदाज में वेलकम किया। और बच्चों, हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाह अलैह 12 साल तक सिंध में लोगों को दीन की दावत देते रहे और बहुत सारे लोगों ने आपके हाथ में इस्लाम कबूल किया। और बच्चों, 151 सिन हिजरी में आप रहमतुल्लाही अलैह को कुछ बुरे लोगों ने शहीद कर दिया। हर साल 20-21-22 जुलहज्जा को बड़े ही शानदार अंदाज से आप रहमतुल्लाही अलैह का उर्स मनाया जाता है। अल्लाह पाक कयामत तक हजरत अब्दुल्ला शाह गादी रहमतुल्लाही अलैह का फैजान जारी रखे, आमीन।
जी किड्स मनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अब्दुल वासे भाई की तरफ। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। प्यारे बच्चों और किड्स मनी चैनल के नाज़रीन, चले अब मैं आपको सुनाता हूँ हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह की एक बहुत ही मशहूर करामत। जब हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह को शहीद किया गया तो आपके चाहने वालों ने आपको एक पहाड़ पर दफन कर दिया। अब बच्चों, लोगों ने आप रहमतुल्लाह अलैह को दफन तो कर दिया, लेकिन लोगों को आप रहमतुल्लाह अलैह से ऐसी मोहब्बत थी कि आप रहमतुल्लाह अलैह को छोड़ के जाने का दिल ही नहीं हो रहा था। फिर उन लोगों ने मज़ार के करीब ही घर बना लिए और वहीं रहने लगे। लेकिन जिंदा रहने के लिए पानी की तो ज़रूरत पड़ती है। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के करीब समंदर तो था, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं समंदर का पानी तो खारा होता है और वो सब लोग पानी की तकलीफ की वजह से परेशान होने लग गए। अब इस परेशानी में उन लोगों ने अल्लाह पाक की बारगाह में हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह का वास्ता देकर दुआ मांगी और अल्लाह पाक से दरख्वास्त की कि या अल्लाह पाक हमारे लिए मीठे पानी का कोई इंतज़ाम कर दे। फिर उसी रात एक बूढ़े शख्स को उसके ख्वाब में हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत हुई। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, ए बंदे, अल्लाह पाक ने तुम्हारी मुश्किल हल कर दी है। तुम्हारे लिए पहाड़ी की निचली जगह में पानी का चश्मा जारी फरमा दिया है। जब सुबह लोग फजर की नमाज पढ़कर नीचे की तरफ गए तो उन्होंने क्या देखा, ठंडे और मीठे पानी का चश्मा उबल रहा है। तो बच्चों, अल्लाह पाक के वलियों के दरबार में तो दुआएं भी कबूल होती हैं। जो भी यहाँ अच्छी अच्छी मुरादें लेकर आता है, अल्लाह पाक हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह के सबके उन सबकी मुरादें पूरी फरमा देता है। चले आए, मैं आपको चश्मे की ज़ियारत कराता हूँ। हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। ये देखिए चश्मा मुबारक उस तरफ है, चले उस तरफ चलते हैं। चले उस तरफ चलते हैं। देने को है बच्चे हम तैयार। वो देखें चश्मा मुबारक। आइए अब्दुल सत्तार भाई, चश्मा मुबारक की तरफ चलते हैं। जी चले। सुभान अल्लाह, ये देखें गेट कितना प्यारा है यहाँ का। मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। ये देखिए अब्दुल सत्तार भाई, ये है वो चश्मा मुबारक। और मैं अपने नाज़रीन को भी बताता चलूं, जो हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पे जो चश्मा है वो ये चश्मा है। सुभान अल्लाह। चले अब हम चलते हैं। जी हम दुरूद पाक पढ़ते हुए चलते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आपका नाम क्या है? मोहम्मद मुनाफ। मोहम्मद उमर। मेरा नाम सैयद मोहम्मद उज़ैर हुसैन अत्तारी है। मैं किड्स मनी चैनल से आया हूँ, आपसे कुछ सवाल करना चाहता हूँ, क्या इजाज़त है? जी जी। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाहि अलैह किस शहर में पैदा हुए? मदीना मुनव्वरा में। मदीना शरीफ। जी आपने जवाब दिया मदीना शरीफ और आपका ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह किस शहर में पैदा हुए? मदीना मुनव्वरा। मदीना में पैदा हुए। मदीना शरीफ। मदीना शरीफ में। आपका जवाब ये भी दुरुस्त है। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाहि अलैह कितने साल इस दुनिया में रहे? तकरीबन 52 साल। आपने कहा 52 साल और आपका ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। आप रहमतुल्लाह अलैह का फैमिली ट्री किन शख्सियत से मिलता है? हजरत अली मुर्तजा। जी आपने जवाब दिया हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और आपका ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। आप रहमतुल्लाह तआला अलैह का फैमिली ट्री किन शख्सियत से मिलता है? हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हो। जी आपने जवाब दिया हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हो और आपका ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। आप रहमतुल्लाह अलैह वालदे की तरफ से हुसैनी सैयद हैं कि हसनी सैयद हैं? हुसैनी सैयद। आपका जवाब ये भी दुरुस्त है। आप रहमतुल्लाह तआला अलैह की विलादत किस सन हिजरी में? 98 सन हिजरी में। आपने जवाब दिया 98 सन हिजरी में। आपका ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार।
प्यारे बच्चों और किड्स मन्नी चैनल के नाजरीन, अभी नमाज का वक्त शुरू होने वाला है और आप जानते हैं नमाज अदा करने के लिए वुजू करना ज़रूरी है। वुजू के बगैर नमाज अदा नहीं होगी। और बच्चों, हम वुजू नमाज अदा करने के लिए इसके अलावा कुरान पाक की तिलावत और अल्लाह पाक की इबादत करने के लिए करते हैं। लेकिन बच्चों, आपको मालूम है सिर्फ वुजू करने पर भी अल्लाह पाक की तरफ से बहुत सारा सवाब मिलता है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब आदमी वुजू करता है तो हाथ धोने से हाथों के, चेहरा धोने से चेहरे के, सर का मसा करने से सर के, पांव धोने से पांव के गुनाह झड़ जाते हैं, यानी मुआफ हो जाते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मंदिर चैनल के नाज़रीन, जो बच्चे वुजू करने से पहले वुजू करने की दुआ पढ़ते हैं तो उन्हें वुजू करने का सवाब मिलेगा और दुआ पढ़ने के अलग फायदे हासिल होंगे। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जब तुम वुजू करो तो बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह कह लिया करो, जब तक तुम्हारा वुजू बाकी रहेगा उस वक्त तक तुम्हारे फरिश्ते यानी किरामन कातिबीन तुम्हारे लिए नेकियां लिखते रहेंगे। प्यारे बच्चों, जो लोग वुजू करके सोते हैं उनके लिए हदीस पाक में है, बावुजू सोने वाला रोजा रखकर इबादत करने वाले की तरह है। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। जी बच्चों, ये बताइए आज आप सबने क्या क्या सीखा? हमने अल्लाह पाक के कदम से हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार की जियारत की, हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह की सीरत के बारे में सुना, आप रहमतुल्लाह अलैह की करामत सुनी और ये भी मालूम हुआ कि आप रहमतुल्लाह अलैह 1290 साल के पहले के बुजुर्ग हैं, कई सौ सालों से कराची वालों पर अपनी बरकत लुटा रहे हैं। माशाल्लाह सुभानअल्लाह, क्या बात कही आपने, दिल खुश हो गया। अच्छा तो चलें, आज हमने जो जो अच्छी अच्छी बातें सुनी है उसके बारे में आपसे कुछ सवाल करते हैं, जिसको जवाब मालूम हो वो अपना हाथ ऊंचा करे, ठीक है? चलिए, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मजार शरीफ कराची के किस एरिया में है? अच्छा तो आप बताएं। क्लिफ्टन कराची। जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स मंदिर चैनल के नाजरीन, हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मजार शरीफ क्लिफ्टन में है और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जुनैद भाई, मेरा आपसे ये सवाल है कि हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह किस शहर में पैदा हुए? मदीना शरीफ में। आपका जवाब दुरुस्त है। अच्छा ये बताइए, हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह सिंध में क्यों आए थे? आप रहमतुल्लाह अलैह सिंध में इस्लाम की दावत देने के लिए तशरीफ लाए थे। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, आपने हमें काफी अच्छा जवाब दिया है। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्स किस इस्लामी महीने में मनाया जाता है? ज़ुलहिज्जा के महीने में। सुभान अल्लाह, आपका जवाब ये भी दुरुस्त है। माशाअल्लाह, आज का हमारा सफर इसी के साथ इख्तिताम को पहुंचा। अल्लाह पाक से दुआ है कि वो हमारी आज की हाजिरी कबूल फरमाए, आमीन। तो प्यारे बच्चों और किड्स मंदिर चैनल के नाजरीन, फिर मिलेंगे आपसे एक नई एपिसोड में एक नए मजार शरीफ की जियारत करवाने के लिए, और अगली बार हम किसी और मजार शरीफ पर जाएंगे। इसके लिए इंतजार फरमाइए अगले एपिसोड तक। दुआओं में याद रखिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मजार की बारगाह में आज हाजिरी देने को है बच्चे हम तैयार। बच्चों का मदनी चैनल आ गया।